आइए जानते हैं कैसे मिले बचपन से भटके हुए प्रेमी। लड़का और लड़की पास से गुजरते हैं। लड़का तुरंत लड़की को पहचान लेता है क्योंकि ये इसी लड़की से प्यार करता है और बोलता है तुम ही हो। लड़कियां अपना हाई से छुड़ाकर बोलती है मैं तुमको नहीं जानती कौन हो तुम। लड़का बोलता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ, एक बार अपना चेहरा दिखा दो। मास्क हटाने की कोशिश करता है तो लड़की बोलती है सॉरी मुझे अभी जाना है, बाद में मिलेंगे। लड़का बोलता है मुझे तुम्हारा इंतजार रहेगा हमेशा। यह बोलकर लड़की चली जाती है। एक लड़का अपने दोस्त के कब्र पर फूल रखने आता है और देखता है यहाँ तो पहले से ही किसी ने फूल रख दिया है। फिर इसे रियलाइज होता है कहीं वो लड़की सच में मेरी बचपन की दोस्त तो नहीं, क्योंकि मेरे दोस्त को सिर्फ हम दोनों ही जानते थे। फिर ये फूल रखकर लड़की के पास भागता है। लड़की यहाँ आती है और मास्क हटाती है। तभी उसका बॉयफ्रेंड या दोस्त बोलता है तुमने ज्यादा देर लगा दी। लड़की बोलती है मुझे कोई मिल गया था इसलिए। लड़का यहाँ भागते हुए आता है।